vision. Hi everyone, welcome back to the class. So dear friends, we were doing political science in the last class, in class 9, and we had already completed the chapter what is democracy and why democracy. In the chapter we discussed what is democracy and what are its different features and why the present world running after forming the democratical forms of government. And today we have second chapter. It is about constitutional design. It is about constitutional designs. And what does it mean? Constitutional design means making and framing of the constitutions. तो हम पहले देखे थे कि how important it is for a democratic country to have a constitution, ऐसा नहीं है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है सिर्फ आपके डेमोक्रेटिक कंट्री में होता है, लेकिन ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट में भी कॉन्स्टिट्यूशन होता है, यानी कि सारे के सारे कंट्री में कॉन्स्टिट्यूशन होता है. तो ये हम देखेंगे कि व्हाट इज़ इट एक्चुअली, व्हाट एग्जैक्टली द कॉन्स्टिट्यूशन इज, हाउ व्हाई इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट टू हैव ए कॉन्स्टिट्यूशन इन ऑल द कंट्रीज. तो ये कंट्रीज में कॉन्स्टिट्यूशन रहना क्यों ज़रूरी है हम देखेंगे. तो जैसे कि आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब इज सेट ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस, ओके, ऑन व्हिच गवर्नमेंट और एनी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन रन. दिस इज व्हाट वी स्टडीड इन क्लास 8 एज वेल, बट हियर वी विल नॉट गो इन डिटेल अबाउट व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशंस, व्हाट आर इट डिफरेंट फीचर्स. वी विल नॉट गो टू दैट. We will see here about the constitutional development of two different countries like the country of South Africa and our country of India. तो देखते हैं पहले constitution क्या है, हम जान लेते हैं. So a constitution is a set of rules that guides how a country, state or other political organization works. The constitution may tell what the branches of the government are, what powers they have and how they work. It may also state the rights of citizens. So what does it say? Now it speaks of that it is a set of rules and regulations which is obeyed by a particular organization, maybe a state or a country. And it determines the rights and duties of the citizens, the powers and function of the government, and many rules or norms related to the social lives. ये सारे चीज़ भी इधर बताया जाता है. ये constitution होता है, किसी rules और regulations होता है जो कि किसी अनुष्ठान हो, किसी संगठन हो, या किसी country या state हो, वो run होता है. उसको follow करके, उसी rules को follow करके ना मानते हैं, वो सारे कॉन्स्टिट्यूशन होता है. बट हियर इन दिस चैप्टर वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट आवर स्कूल कॉन्स्टिट्यूशंस, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द क्लब दैट इज़ इन योर नेबरहुड, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट ऑल दैट थिंग्स. दिस विल बी स्पेसिफिकली अबाउट द कंट्रीज कॉन्स्टिट्यूशन, ओके. तो इस चैप्टर को समझने के लिए हम देखेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बनता है, हु आर द पीपल authorized to make the constitutions, why do we need a constitutions. Basing on all these questions the chapter develops. ये सारे questions को लेके constitution इधर ये जो chapter develop हुआ है. तो इसमें पहले हम दो ठो stories पढ़ेंगे जो कि the constitutional development of the country South Africa and India के बारे में है. तो let's know about the country democratic constitution in South Africa. तो we are not actually reading about the constitution of South Africa, we are just tracing the historical background under which and what circumstances and situation the South African people brought up a finest constitution ever in the world. So ye sare cheez hum dekhenge. To the chapter begins with a speech of Nelson Mandela
the famous freedom fighter who happened to be the first president of the newly formed democratic nation of South Africa. तो इसके बारे उनके बारे में हम जानेंगे. Nelson Mandela always dreamed of a country, a nation where all the people, different sections of people would live together with great harmony और पीसफुली, सारे लोग कैसे सही ढंग से रहेंगे, वो सारे चीज़ों के बारे में वो सोचते थे. ओके, ही ड्रीम्स ऑफ ए कंट्री इन यूटोपिया एंड वेयर द आइडियल्स लाइफ वुड बी सीन, वेयर द आइडियल लाइफ वुड बी सीन, वो उनका ड्रीम था. वेयर डिफरेंट सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी रेस्पेक्टिव ऑफ देयर बैकग्राउंड कुड स्टे टुगेदर. सो ये इनका सोच था एंड फॉर दैट ही फॉट वेरी हार्डली विद द ऑपरेसिव रूल्स द यूरोपियन ऑपरेसिव रूल्स इन साउथ अफ्रीका. उनके उनके साथ बहुत लड़े थे. ओके, तो ये सारे चीज़ लिखा हुआ है. हम देखेंगे पहले ना अपार्थाइड सिस्टम इन साउथ अफ्रीका. तो मच बिफोर आई टेल अबाउट द अपार्थाइड आई मस्ट से दैट साउथ अफ्रीका वॉज बींग रूल्ड बाय द वाइट यूरोपियंस, एक्चुअली इंग्लिश पीपल. ओके, the white Europeans who ruled in South Africa. Primarily they came to South Africa as a trading group and eventually they stayed in South Africa permanently and became the local rulers in South Africa. Unlike India, they did not just ruled and went away. भारत में सिर्फ रूल किए और चले गए, लेकिन साउथ अफ्रीका में जो सिचुएशन था उधर वो वाइट अफ्रीकन लोग रह गए, परमानेंटली रह गए. लेकिन भारत में क्या हुआ, वो रूल्स का सिर्फ बिजनेस करने आए, रूल्स किए और चले गए. लेकिन साउथ अफ्रीका में क्या हुआ ना, वो लोग परमानेंटली रह गए. तो ये देखिए, इसमें जो चैलेंजेस है ये थोड़ा सा अलग है, भारत के जो सिचुएशन था उससे थोड़ा अलग है. ओके, सो अपार्थाइड इज ए सिस्टम ऑफ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. इट इज़ ए रेशियल सेग्रीगेशन और डिस्क्रिमिनेशन. डिस्क्रिमिनेशन मीन्स ए काइंड ऑफ सेग्रीगेशन, सेपारेशन. ओके, यूनिक टू साउथ अफ्रीका, इम्पोज्ड बाय द वाइट यूरोपियंस. वाइट यूरोपियन, दिस रूल्स वॉज वेरी वेरी हार्श एंड इनफेमस अक्रॉस द वर्ल्ड एंड इट वॉज ओनली यूनिक टू साउथ अफ्रीका. साउथ अफ्रीका में ये यूनिक था, ये रेशियल डिस्क्रिमिनेशन था. इट वॉज बेस्ड ऑन द स्किन कलर, ब्लैक, वाइट, ब्राउन, दिस कलर, ये कलर को लेके इनका डिस्क्रिमिनेशन था. दिस इज़ वेरी यूनिक इन द कंटेक्स्ट ऑफ साउथ अफ्रीका. तो जान लेते हैं कि ये लोग कैसे आए, चोर लोग, राइट. तो ड्यूरिंग द 17th एंड 18th सेंचुरी द ट्रेडिंग कंपनीज फ्रॉम यूरोप ऑक्युपाइड इट विद आर्म्स एंड फोर्स एंड बिकेम द लोकल रूलर्स. एग्जैक्टली द टाइम they came to India also. India in 16th and 15th century, 16th and 17th century में वो लोग आए थे, है कि नहीं, उसी टाइम. ओके, उसी को होके तो आए थे ना, जो जैसे कि अफ्रीका जो था, राइट, अफ्रीका था, उसमें आपके इधर इधर भी इंडिया जो था, है ना, ये ऐसे ऐसे कर, इसमें यूरोप से ऐसे करके आए थे ना, राइट. तो उसी टाइम बीच ही आए थे, एग्जैक्टली द सेम टाइम when they landed in India, they also landed in South Africa. And with the advent of the advent of the Europeans in South Africa, what happens? Now they started imposing apartheid rule. And it was, the rules was, now how was the rule? How was the apartheid rule? The system of apartheid divided the people and leveled them on the basis of their skin color. Skin color ko leke ye divide hua tha society. The rulers treated all non-whites as inferior and inhuman. Unko inferior socha jata tha, nicha dekha jata tha. The non-whites did not have voting rights and were forbidden from living in white areas. So these peoples were discriminated in many more way. बहुत different different ways से उनको टॉर्चर किया जाता था. दे वेर सेग्रीगेटेड, दे वेर बींग, दे डी नॉट हैव एनी वोटिंग राइट्स, दे वेर बींग फॉरबिडन टू एंटर इन टू द वाइट एरियाज. ये सारे क्या गया था, जैसे कि हम जो अभी अभी मैं बता रहा था
ना कलकत्ता में एक एरिया था जिसमें कि ब्लैक टाउन एंड व्हाइट टाउन था, ओके, ब्लैक टाउन एंड व्हाइट टाउन था, एग्जैक्टली द सेम थिंग हैपेंड इन साउथ अफ्रीका ऑल्सो, जैसे कि इंडियन लोग जहाँ रहते थे व्हाइट टाउन था, जैसे कि इंडियन लोग जहाँ रहते थे वो ब्लैक टाउन कहा जाता था और एक व्हाइट टाउन कहा जाता था, ऐसे ही साउथ अफ्रीका में भी बहुत सारी जगह में व्हाइट एक जगह में रहते थे और ब्लैक जो लोग रहते थे वो अलग जगह में रहते थे. सो दिस वॉज द एपार्थाइड रूल एंड द ब्लैक्स कॉलर्ड एंड इंडियंस फॉट अगेंस्ट द एपार्थाइड सिस्टम फ्रॉम 1915. सो आफ्टर टॉलरेटिंग ऑल दिस इनह्यूमन एक्टिविटीज ऑफ द यूरोपियन पीपल, द साउथ अफ्रीकन पीपल नो लॉन्गर टू टॉलरेट सच काइंड ऑफ ह्यूमिलेशन फॉर ए लॉन्ग टाइम. वो ज़्यादा टाइम तक इस ये जो ह्यूमिलेशन था, दिस काइंड ऑफ एट्रोसिटीज दे हैड ऑन, ओके, दे यूज टू इम्पोज ऑन दिस ब्लैक पीपल, ऐसे जो एट्रोसिटीज के ऊपर वो इम्पोज करते थे, दे कुड नॉट टॉर्चर इट फॉर ए लॉन्ग टाइम एंड दे स्टार्टेड एगिटेटिंग, दे स्टार्टेड मोबिलाइजिंग देयर ओन ब्लैक पीपल अगेंस्ट द यूरोपियन वाइट यूरोपियंस. तो ये 1915 से शुरू हो गया था, जिसमें कि द अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस वॉज द अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन दैट लेड द स्ट्रगल अगेंस्ट द पॉलिसीज ऑफ सेग्रीगेशन, द वे इंडियन नेशनल कांग्रेस डिड इन इंडिया. ओके, द इंडियन नेशनल कांग्रेस वॉज द अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन, इट लेड द फ्रीडम स्ट्रगल इन इंडिया. तो इन द सेम वे द अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस ऑल्सो अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन अंडर व्हिच ए लार्ज नंबर ऑफ पीपल मस्टर कॉरेज टू फाइट अगेंस्ट द वाइट यूरोपियंस. ओके, तो ये तो हम उसके बारे में और बताया गया है. नेल्सन मैंडेला जो कि उनके लीडर्स थी, वॉज वन ऑफ द लीडर्स एमॉन्ग्स एट हु वर ट्राइड फॉर ट्रीजन बाय द वाइट साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट. दे वर सेंटेंस टू लाइफ इंप्रिजनमेंट इन 1964 डेयरिंग टू अपोज द अपार्थाइड रेजिम इन द कंट्री. जिस मैं अभी नेल्सन मैंडेला के बारे में बता रहा था ना, नेल्सन मैंडेला वॉज इम्प्रिजन, वॉज सेंटेंस टू लाइफ इम्प्रिजनमेंट in 1964 along with his seven supporters, okay, and they were charged for treason. Treason ka matlab kya hai, an offense that undermined the country's laws, yani ki deshdroha aparadh, and offense which undermined the country's law, kisi desh ka law ko nahi manna ye kya kaha jata hai na, deshdroha kaha jata hai, yani ki treason kaha jata hai. And he was charged along with his seven friends, okay, एंड गिवेन द लाइफ इम्प्रिजनमेंट, उनको दिया गया था. तो दिस वॉज द हिस्ट्री बिहाइंड हाउ द वाइट यूरोपियंस केम टू साउथ अफ्रीका एंड वाट सॉर्ट ऑफ लॉज दे इम्पोज अपॉन द ब्लैक पीपुल, इसके बारे में बताया गया है. अभी देखते हैं गिविंग राइज टू न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, तो ये सारे कैसे पॉसिबल हुआ, गिविंग राइज टू न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, हाउ डिड दिस पीपुल कम अप विद द कॉन्स्टिट्यूशन, ना हाउ डज they come about with a finest constitution, one of the very very good constitution in the world. वो कैसे लेके आए थे उसके बारे में हम देखेंगे. तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या हुआ, the black people could not tolerate the insult, the inhuman laws that were being imposed by the South African for a long time. They could not tolerate it. And finally they rose to the street, started agitating. There was huge demonstrations, protests, struggles against the apartheid. Okay, and it increased day by day. ज़्यादा से ज़्यादा strong होने लगा, लोग oppose करना शुरू कर दिए. And finally what happened, the blacks could no longer be kept under the rule of the government through repression. Repression का मतलब suppress, यानी कि torture करके हम ज़्यादा time नहीं रख पाएंगे. So at a point of time, they could realize that they could no longer keep under their hold the black people. उनको realize होने लगा कि हम लोग और ज़्यादा time नहीं रख पाएंगे. The white regime changed its policy as well. Accordingly, ये change करना शुरू कर दिया, policy change करना शुरू किया, discriminatory laws were repealed यानी कि abolish किया गया, ban on political parties and restrictions on the media were lifted, वो उठा दिए. बैन जो था, जो पॉलिटिकल पार्टीज लाइक अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस हो या अदर जो पॉलिटिकल एसोसिएशन था उनके ऊपर बैन किया था, मीडिया के ऊपर बैन किया गया था, दैट वर लिफ्टेड. नेल्सन मैंडेला वाज रिलीज्ड आफ्टर 28 इयर्स
इन द रोविन आइलैंड प्रिजन. ओके, उनको उधर से रिलीज किया गया. रोबिन आइलैंड इज वॉज अ वेरी ड्रेडेस्ट, वन ऑफ द ड्रेडेस्ट प्रिजन इन द वर्ल्ड, जिसमें कि बहुत टॉर्चर किया जाता था. जो प्रिजन, जैसे कि हम लोग सुने हैं कलापाणी के बारे में, कहाँ था ये ना, जो पोर्ट ब्लेयर, राइट, सॉरी हम क्या बोलते हैं इसको, अंडमान निकोबर में था सबरकर, ये लोग को जो रखा गया था, है ना. तो ये था इनके बारे में. और आफ्टर द लॉन्ग स्ट्रगल बाय द साउथ अफ्रीकन, बाय द ब्लैक पीपल, द यूरोपियन, नाउ दे रियलाइज, दे फेल्ट दैट दे कुड नो लॉन्गर कीप द ब्लैक अंडर देयर रिप्रेशन. तो उनको रियलाइज होने लगा कि हम लोग और ज़्यादा टाइम इनको टर्चर नहीं कर पाएंगे, यानी कंट्रोल करके नहीं रख पाएंगे. तो ये सारे चीज़ हो गया. उन नेल्सन मांडेला को भी दे रिलीज कर दिए. देन फॉलोइंग द एमर्जेंस ऑफ न्यू डेमोक्रेटिक साउथ अफ्रीका, द पार्टी दे रूल थ्रू ऑपरेशन एंड ब्रूटल किलिंग्स, एंड द पार्टी दे लेड द फ्रीडम स्ट्रगल सेट टुगेदर टू ड्रॉ अप ए कॉमन कॉन्स्टिट्यूशन. तो इसमें वेरी ऑफन ए क्वेश्चन अराइजेस, वेरी ऑफन ए क्वेश्चन इज ऑल्सो अपीयर्ड इन द एग्जाम, दैट हु प्रिपेयर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ साउथ अफ्रीका. देखो बच्चों, कौन कौन इसको बनाया था, द पार्टी व्हिच रूल थ्रू द रिप्रेशन एंड ब्रूटल किलिंग्स, मर्सलेस किलिंग, बहुत मार के और रिप्रेस करके लोगों को रूल करता था, यानी कि ऑपरेशन. ओके, एंड द पार्टी दैट लेड द फ्रीडम स्ट्रगल, दे बोथ सेट टुगेदर एंड रोड द कॉन्स्टिट्यूशन और डिसाइड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कंट्री. दोनों के दोनों मिलकर कॉन्स्टिट्यूशन बनाए थे, दोनों के लिए एक कॉमन कॉन्स्टिट्यूशन बनाए थे, दोनों के लिए एक ही कॉन्स्टिट्यूशन बनाए थे ना. कैसे दोनों लोगों का इंटरेस्ट सही ढंग से पूरी हो पाएगा, वो बहुत दे वेंट ऑन फॉर ए लॉन्ग डेलिवरेशंस एंड डिस्कशन, एंड दे केम ऑफ विद द कंक्लूजन दैट दे वुड ब्रिंग ए कॉन्स्टिट्यूशन, ब्रिंग ए कॉमन कॉन्स्टिट्यूशन फॉर देयर कंट्री. तो ये हुआ था. तो आगे देखते हैं, इसमें दोनों बनाए थे. दिस कॉन्स्टिट्यूशन गैप टू इट्स सिटीजन्स द मोस्ट एक्सटेंसिव राइट्स अवेलेबल इन एनी कंट्री. टुगेदर दे डिसाइडेड दैट इन सर्च फॉर ए सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम नोबडी शुड बी एक्सक्लूडेड. एवरी माइन्यूट डिटेल्स रिगार्डिंग द पोलिटिकल सिनारियो, रिगार्डिंग द पोलिटिकल कंडीशन ऑफ द कंट्री वेयर स्टडीड प्रॉपरली, देयर सोसाइटियल अफेयर्स वेयर स्टडी एंड सर्च प्रॉपरली. सारे चीज़ों बहुत अच्छे ढंग से विचार किया गया, सही ढंग से वो सोच किए कि सामाजिक का जो लाइफ कैसा है, पॉलिटिकल सिचुएशन क्या है, व्हाट शुड बी लॉज, व्हाट शुड बी द एप्रोप्रिएट लॉज फॉर ऑल द पीपल दैट विल सफिस द इंटरेस्ट ऑफ ऑल द पीपल ना. ये सारे बहुत अच्छे से जज करके वो डिसाइड करना शुरू कर दिए. तो अभी हम देखेंगे, सो व्हाई नीड फॉर द कॉन्स्टिट्यूशंस. तो अभी हम लोग का आ गया व्हाई द नीड फॉर कॉन्स्टिट्यूशंस. दिस इज एग्जैक्टली व्हाट आई टोल्ड इन द डेफिनेशन और मीनिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशंस. दिस आइडिया इज जस्ट एन एक्सटेंशन, दिस इज द एक्सटेंशन ऑफ द आइडिया ऑफ कॉन्स्टिट्यूशंस. ये कॉन्स्टिट्यूशन का आइडिया का एक्सटेंशन ही है, यानी कि जिसको कॉन्स्टिट्यूशन पता है ना, ये व्हाई डू वी नीड ए कॉन्स्टिट्यूशन, उसको समझ में आ जाएगा. कैसे, तो हम देख लेते हैं इसमें कैसे. मैं बता रहा हूँ, टेक द एग्जांपल्स ऑफ साउथ अफ्रीका टू सी व्हाई वी नीड द कॉन्स्टिट्यूशन एंड व्हाट कॉन्स्टिट्यूशंस डू. द ऑपरेशन एंड ऑपरेस्ट वेयर प्लानिंग टू लिव टुगेदर एज इक्वल्स इन द न्यू डेमोक्रेसी. The oppressor and the oppressed were planning to live together as equals in new democracy. Each sections wanted to safeguard their interest and wanted substantial social and economic rights. Through negotiations, both parties came to a compromise. Excuse me. Yeah, hello. Actually, I attend a call right now. So where I was? Yes. So why do we need a constitution? Actually, a constitution is needed to provide the different interest of the different groups of people living in the country. So much deliberation, much discuss was occurred in between the white and the black people.
डिफरेंट चीज़ें डिस्कस होने लगा, तो जैसे कि मैं बताया था आपको। और उसके साथ साथ ना कैसे इंटरेस्ट और लोगों का जो सब्सटेंशियल इकोनॉमिक एंड सोशल लाइफ सही ढंग से रहेगा, थ्रू नेगोशिएशन बोथ पार्टीज केम टू ए कम्प्रोमाइज, सर्टन कम्प्रोमाइज वेज ऑल्सो एग्रीड ओपन बिटवीन दी बोथ पार्टीज, दोनों साइड में वो कैसे कम्प्रोमाइज किए थे। जैसे कि जो वाइट्स लोग थे उनको उनका प्रॉपर्टी बचाना था और फ्यूचर में उनको टर्चर नहीं होने वाला था। इफ देर मे बी ए सिचुएशन व्हेन द हिस्ट्री में रिपीटेड, ओके द ब्लैक पीपल में अगेन टॉर्चर व्हेन दे विल कम इन टू पावर। तो ये सारे मुसीबतें था जब ब्लैक लोग तो टॉर्चर हुए थे ना, तो देर मे बी ए टाइम कम व्हेन द ब्लैक विल टॉर्चर एंड रिपीट द हिस्ट्री द थिंग द वाइट और यूरोपियंस वर डूइंग टू देम। तो ये सारे डिस्कस करना था और फाइनली कॉमन कॉन्स्टिट्यूशन अपनाया गया था जिसमें कि बहुत सारे कॉम्प्रोमाइज हुआ था। द वाइट्स एग्रीड टू द प्रिंसिपल ऑफ मेजोरिटी रूल्स एंड दैट ऑफ वन पर्सन वन वोट, ये प्रिंसिपल्स था, वन पर्सन वन वोट, जो कि हम यूनिवर्सल एडल फ्रेंचाइज कहते हैं। तो ये रूल्स लाया गया था जिसमें कि ना मेजोरिटेरी रूल्स होगा, मेजोरिटेरियन पॉलिसी होगा, क्योंकि द ब्लैक्स कंस्टिट्यूट अबाउट 3/4 ऑफ द टोटल पॉपुलेशन, तो हमेशा ये ब्लैक्स लोग ही रूल्स करेंगे, ब्लैक लोग ही रूल्स करेंगे। तो ये लोग क्या कर सकते हैं ना, दे कैन ओनली फॉर्म द लॉज विच विल बी बेनिफिशियल फॉर देयर इंटरेस्ट। तो ये सारे डरावना चीज़ें था जो कि वाइट लोगों को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा। ओके तो ये एग्रीड हो गए कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज होगा, एट द सेम टाइम आपका मेजोरिटी रूल्स रहेगा। ओके देन दे ऑल्सो एग्रीड टू एक्सेप्ट सम बेसिक राइट्स फॉर द पुअर एंड द वर्कर्स, लोगों को सुविधाएं दिया जाएगा, यानी कि जो वाइट लोग एग्री हुए कि पुअर्स एंड वर्कर्स शुड हैव सम राइट, ओके दैट मस्ट बी एनश्राइन इन द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन में ये सारे रूल्स रेगुलेशन लिख के रखना पड़ेगा। तो ये सारे मुसीबतें थे, बट हाउ कैन दे रिलाई अपन द ब्लैक पीपल, हाउ कैन दे कम्प्लीटली बिलीव अपन द वाइट पीपल जस्ट बिकॉज ऑफ द डिस्कशन एंड डेलिब्रेशंस, ओके हाउ कैन दे बिलीव दिस। सो फाइनली दे कैम एट ए पॉइंट दैट ऑल द डिस्कशन ऑल द रूल्स दैट दे हैव डिसाइडेड सो फार मस्ट बी रिटन डाउन सो दैट इन फ्यूचर देयर वुड नॉट बी एनी प्रॉब्लम, तो फ्यूचर में और कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, नहीं तो क्या होगा ना, आगे जाके वो लोग रिवेंज ले सकते हैं या किसी भी सिचुएशन हो सकता है ना, एज ए माइनॉरिटी दो द वाइट पीपल में टॉर्चर्ड, उनके लिए कोई लॉ नहीं बन सकता है। ओके जैसे कि मैं इंडियन का एक कंटेक्स्ट बता रहा हूँ, कभी कभी इट्स अ वेरी फैक्ट दैट व्हेन द बीजेपी गवर्नमेंट कम इन टू पावर मैनी पीपल अफ्रेड दैट इट मे इम्पोज मेजोरिटेरियन रूल्स दैट विल जस्ट बेनिफिट द हिंदू कम्युनिटी, बट इट कैन नॉट डू because all the things can be written in the constitution, but it cannot do this cannot but it cannot do because all the things have been written in the constitutions in great details, what should be the exact powers and function of the government, what should be the interest of the minority, what should be the interest of the other minority religions, ye sare likha hua hai, hum bekar mein hi darte rehte hai ya कोई भी लोग डरता है, तो ये सारे चीज़ कभी ना कभी होता रहता है, इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन रहता है। ओके मेजोरिटेरियन रूल्स कभी नहीं होगा, कॉन्स्टिट्यूशन इज एवरीथिंग फॉर ए कंट्री। तो ऐसे ही ब्लैक लोगों का भी गवर्नमेंट हमेशा बनता था, लेकिन वो कभी वाइट्स लोगों को टॉर्चर नहीं कर पाएंगे अगर कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जाएगा तो, बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स कॉन्स्टिट्यूशन डिसाइड्स द राइट्स एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पीपल द पावर्स एंड फंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट, ये सारे लिखा होता है। ओके द ब्लैक्स एग्रीड दैट मेजोरिटी रूल वुड नॉट बी एब्सोल्यूट एंड दैट मेजोरिटी वुड नॉट टेक अवे द प्रॉपर्टी ऑफ द वाइट माइनॉरिटी, ये लिखा गया कॉन्स्टिट्यूशन में। सो हाउ आर दिस कॉम्प्रोमाइज टू बी इम्प्लीमेंटेड, द ओनली वे टू बिल्ड एंड मेंटेन ट्रस्ट इन सच ए सिचुएशन वॉज टू राइट डाउन सम रूल्स लाइक दैट ऑफ द गेम। ओके जैसे गेम्स के रूल्स लिखते हैं वैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन के सारे रूल्स भी लिखा गया, आप चाहते हुए भी फुटबॉल खेलने के टाइम जोर ज़बरदस्ती किसी को किक नहीं कर पाओगे समझ में आ रहा है कि नहीं, और आप अंडर आर्म बोल नहीं कर पाओगे। ओके जैसे कि व्हाट वी कॉल एक्चुअली, यानी कि जो बॉलिंग करते हैं उसी टाइम जैसे तैसे कि बॉलिंग नहीं कर सकते,
आप जितने भी टेंशन हो उनमें से, या रिवेंज लेना है तब भी आप कुछ नहीं करना पड़ेगा, आप कुछ नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपको ना रूल्स फॉलो करना पड़ेगा, जो क्रिकेट के जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको फॉलो करना पड़ता है। सो इसके देखते हैं, द ओनली वे टू बिल्ड एंड मेंटेन ट्रस्ट इन सच ए सिचुएशन वॉज टू राइट डाउन सम रूल्स ऑफ द गेम दैट एवरीवन वुड बी अबाइड बाय, एवरीवन वुड बी फॉलो, एवरीवन वुड फॉलो दिस अबाइड बाय, and these supreme rules that no government would be able to ignore are called a constitution. तो ये जो supreme law है, ये जो supreme law है, supreme law का मतलब सबसे बड़ा law, this is the supreme law of the land, this is the law that no one can violate it, if someone violates it, now they will punish under law, law के हिसाब से उनको punishment मिलेगा, they will get the punishment under the established rules of the country, established laws of the कंट्री, क्लियर। तो इसलिए ये कॉन्स्टिट्यूशन लाया गया, हम स्टोरी के हिसाब से पढ़ रहे हैं ताकि हमें समझ में आ जाएगा कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन क्यों चाहिए। एवरी कंट्री हैज डाइवर्स ग्रुप ऑफ पीपल, भारत में भी बहुत सारे डाइवर्स ग्रुप ऑफ पीपल बेस्ड ऑन द रिलीजन, बेस्ड ऑन द सोशल ग्रुप्स, इवन इन द कास्ट सिस्टम के हिसाब से भी बहुत सारे डाइवर्सिटीज है। ऑल ओवर द वर्ल्ड पीपल हैव डिफरेंट says in their opinion and interest, the constitution is the supreme law that determines the relationship among the people living in a territory called citizens. Citizens के relationship के बारे में बताया जाता है, relationship between the people and the government, ये सारे चीज़ constitution में लिखा गया था। देखो exactly what I told, that if you know about the definition of the constitution and meaning of the constitution, then you can exactly understand why do we need a constitution. Clear? सो इसमें फाइंड व्हाट कॉन्स्टिट्यूशन डू बिलो, व्हाई डू वी नीड अ कॉन्स्टिट्यूशन, ये जो तीनों क्वेश्चन नहीं है, ये एक ही क्वेश्चन है। आई जस्ट पुट ऑल दिस थिंग इन ऑर्डर टू मेक यू अंडरस्टैंड, ओके। तो ये सेम क्वेश्चन है, एक ही आंसर है, राइट। तो ये क्या होता है ना, फर्स्ट जनरेट्स ए डिग्री ऑफ ट्रस्ट एंड कोऑर्डिनेशन दैट इज नेसेसरी फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल लिविंग इन द कंट्री, ना इट बिल्ड्स ऑफ ब्रिज between the different groups of people, between the different diverse group of people living in the country, okay, and it ensures people that how they can live in peacefully and harmony, in great harmony, kaise acche se rahenge uske bare mein ye constitution mein likha jata hai. Secondly, it specify how the government will be constituted, yani ki how the government will be formed, kaise government form hoga, who will have the power to take which decisions, the powers and functions of the government will be written here, I told you earlier. Then third, it lays down the limits of the power of the government, what should be the power of the government, and tell us what the rights of the citizens are, ye full stop hoga na, what's the rights of the citizens, ye sare usme likha jayega. And fourth, it expresses the aspiration of the people about creating a good society, it will reflect the ideas, the aspirations of the people, लोगों का आइडियाज एक्सप्रेस करेगा, aspirations में एक्सप्रेस करेगा। तो ये सारे चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन में रहता है। तो अभी आपको पता चल गया कि हम लोग को कॉन्स्टिट्यूशन क्यों चाहिए और कॉन्स्टिट्यूशन में कौन कौन सा चीज़ लिखा रहता है। सो डियर स्टूडेंट्स, ऑल द कंट्रीज दैट हैव कॉन्स्टिट्यूशन आर नॉट नेसेसरी डेमोक्रेटिक, मैं पहले से बता चुका हूँ कि दुनिया के जितने भी डेमोक्रेटिक कंट्री हैं उसका कॉन्स्टिट्यूशन रहना तो पक्का है, लेकिन ये नेसेसरी नहीं है कि वो डेमोक्रेटिक हो। सारे जो डेमोक्रेटिक कंट्री है उसमें कॉन्स्टिट्यूशन तो रहना ज़रूरी है, लेकिन दुनिया के सारे कंट्री में कॉन्स्टिट्यूशन रहता है, कुछ ना कुछ रूल्स वो लोग लिख के रखते हैं। सो हम लोग नेक्स्ट क्लास में इंडियन द कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ेंगे। सो विद दिस आई मस्ट कंक्लूड हियर, Hope you understood the class. Thank you, Tata.